मैं हूँ पावर ट्रैक और तेरा दिमाग कर दूंगा क्रैक। जोक मारा। बेटा मैं हूँ स्वराज और मैं करता हूँ ट्रैक्टरों पर राज। मैं किसान भाइयों को पहला पसंद हूँ, तो मेरे फैंस लाइक और सब्सक्राइब करो। और मैं हूँ निशु भाई का जान, तो मेरे फैंस भी लाइक और सब्सक्राइब करो। देखते हैं किसके फैन ज्यादा हैं। मेरा इंजन 39 HP प्लस 3 सिलेंडर का होता है, और तेरा? अच्छा। बेटा मेरा इंजन तुझसे ज्यादा 55 HP प्लस 3 सिलेंडर का होता है। मेरा प्राइस 6 से 7 लाख रुपए है, और तुम्हारा? भाई मेरा प्राइस 8 लाख रुपए है। अगर हम दोनों से खेत में काम कराया जाए तो कौन जीतेगा? यह बताना तो बहुत मुश्किल है बापी लोग।